हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ड्राई कफ के लिए कौन सी बेस्ट सिरप है। तो यहाँ पर मैंने एक कफ क्लियर डीएक्स ली है और एक है ट्राइट्रस। इन दोनों में से आपको मैं बताऊंगा कि इनमें से कौन सी बेस्ट सिरप है जो ड्राई कफ के लिए ज़्यादा असरदार होगी और आपको इसका यूज करने से आपकी जो ड्राई कफ है वो जल्दी ही ठीक हो जाएगी। तो इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करें। कोफ क्लियर डीएक्स। कोफ क्लियर डीएक्स में बहुत सारे इंग्रेडिएंट होते हैं, तो इसका उपयोग सामान्य सर्दी, जुकाम, खांसी या नाक बहने समस्या हो रही है तो इस कंडीशन में इसका उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ आपको गले या बागमार में कोई जलन हो रही हो या गले में कोई खराश हो तो आप कोफ क्लियर डीएक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोफ क्लियर डीएक्स से आप ड्राई कफ के लिए यूज करते हैं तो आपकी जो ड्राई कफ है कम से कम 7 दिनों में ही ठीक हो पाती है। यह बहुत देर में असर करती है। टिप सिरप 100 ml की दवा के रूप में मिलती है। इसका उपयोग सर्दी, फ्लू, एलर्जी, हे फीवर या अन्य स्वास्थ्य संबंधी जैसे कि ब्रोंकाइटिस या साइनाइटिस जैसी समस्या, छाती या खांसी या छाती में जमा या भरी हुई नाक के लक्षणों को इलाज करने में इसका उपयोग होता है। इसमें जो इंग्रेडिएंट होते हैं इसकी मदद से आपके जो फेफड़ों में बलगम को पतला और ढीला करने में मदद करता है। साथ ही साथ यह बलगम को खांसी के रूप में बाहर निकालने में मदद करता है। टेस्ट सिरप जो है मार्केट में 110 रुपये की आती है। बात करेंगे इसको मैन्युफैक्चर कौन करता है तो यह बेल्विक कंपनी जो है बनाती है। यह मार्केट में आसानी से इजीली मिल जाती है। तो यह एक ट्राइटस सिरप जो है काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। इसका उपयोग करने से 1 या 2 दिन में आपको फ़र्क देखने को मिल जाता है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।